हमें केयरफुली चलना होगा। मुझे मेरा खून आ गया चीजें पे के देखे। अरे इसको कुछ खिलाओ, खिलाओ इसको। इधर आओ। खिलाना था। यहाँ तो बहुत सारी बकरी हैं। ले ये लो प्यारा बकरी, प्यारा प्यारा। उसका नीचे चलो, खा पी के चल दिया। ले खा लेगा, चलो थोड़ी देर दे दिया, अपने आप खाएगा। यहाँ पे घास की वजह से बड़ा स्लिपरी है, इसलिए थोड़ा टफ हो रहा है। अन्नू धीरे चलो, स्लिप हो जाओगे ना तब पता चलेगा। ये मेरे को चीड़ का फल मिला है, यहाँ पे ये मेरे को चीड़ का फल मिला है। यहाँ तो रास्ता ही बंद है। ओह नो! कचरों की खिलाड़ी हमने हाथ नहीं पकड़ते, हमको कचरों की खिलाड़ी चाहिए। फ्रेंड्स नीचे खाई है, इसलिए हमें केयरफुली चलना होगा। ओ ये तो फिर आ गई, ये हमारे पीछे पीछे आ गई। ये हमारी बकरी हो जाएगी। हम इसको दिल्ली ले जाएंगे। ले दीदी इसको पकड़ तो। किसी ने यहाँ पे पेड़ काट रखा है, गंदी बात है। ये तो खाई है बहुत बड़ी। वो देखिए, बहुत ही भयंकर है, ऊपर से लेके नीचे तक। ऊपर नहीं, ऊपर नहीं, नीचे तो नीचे गिर जाओगे। अब यहाँ पे थोड़ा बहुत रास्ता ठीक है, और हमें यहाँ पे पर पैर जमा के चलना होगा, क्योंकि नीचे ज़्यादा डीप नहीं है खाई। अंशु तो ऐसे चली जैसे कि अभी यहीं रहती होगी। फिर खाई गिर गई थी अभी। एक बार पैर फिसलना, अकल आ जाएगी सारी तेरी। फाइनली हमने सूखी नदी पार कर ली है, इसको हम यहाँ पे कहते हैं गधेरा। बरसात में भी यहाँ पे बहुत सारा पानी होता है, लेकिन अभी सूखा हुआ है। हमें ऐसे ही 2 मिल गए हैं, एक वो नीचे गिरा है पर जा नहीं सकते। क्या कह रही है, फालतू में बोल रही है कुछ भी। यहाँ से देखिए कितना डेंजरस था रास्ता। हम पूरा वहाँ से रास्ता पूरा घूम के यहाँ को आए हैं। अभी ना यहाँ से ऊपर भी जाना है अपना महाराज, वो देखो वहाँ जाना है अभी हमें। हाँ ये देखिए कितने सारे सीधे और ढूंढते चलो, मजा आएगा। बरसात में भी यहाँ से पानी आता है, इसलिए यहाँ पे पत्थर गिरते हो। अभी थोड़ा रास्ता बढ़िया है, वो देखिए। अरे वो देखो कितनी गाय भी हैं, नीचे घास खा रही हैं अभी। अरे कहाँ है मुझे देखिए। अच्छा वो रही, ये देखो घास खा रही हैं। अरे यहाँ पे तो बहुत बढ़िया रास्ता बना रखा है। तो यहाँ पे सामने इधर पे कैक्टस भी होता है यहाँ पे। आइडिया। ये रास्ता थोड़ा ठीक है,
और ये तो यहाँ पे किसी को भी बिना हाथ पकड़े जा सकते, जैसे कि ये जा रही हैं। हाँ। अरे यहाँ पे तो कैक्टस भी है। ये देखिए कैक्टस है। झूले अच्छा हाथ काटते होंगे। अभी हमने बोला था यहीं पर आएंगे हम, लो अब आ गए हम। देखिए नीचे कितना अच्छा लग रहा है। हम उस पेड़ के बड़े से पेड़ के नीचे से आए थे और उसके बाद हम उस घर के नीचे से आए। फिर हमें वहाँ पे बकरी भी मिली थी और वो बकरी यहीं गई थी, पता नहीं दिख नहीं रही है अभी। और यहाँ पे भी बड़ा ख़तरनाक सा रास्ता था, डेंजर रास्ता था, पूरा डर लग रहा था, पर हमने कर लिया। एक बार रास्ता हम आपको पूरा दिखाते हैं, शायद आपको दिख रहा होगा। फाइनली यहाँ पे अच्छा रास्ता आ गया था। उसके बाद हम इस सुंदर से टापू में पहुँच गए। यहाँ से पूरा सा चारों तरफ हिमालय पर्वत सब कुछ दिख रहा है, जैसा हमने आपको कल वाली वीडियो में दिखाया था। चलो हम यहाँ पे फोटो भी खींच लेते हैं अभी। अंजू चीज बैक टू नाना जी का घर, वो रहा। ये हिसोली का फूल प्लांट है। इसमें गर्मियों में येलो के कलर के फ्रूट्स आते हैं, लेकिन इसमें कांटे भी होते हैं। ये देखिए।